ठीक है, वहाँ पहुँच के फिर बताते हैं। अब वेदर भाई बहुत धूप है, बहुत धूप। अभी जा रहे हैं हम गाड़ी लेने। गाड़ी खड़ी है हमारी, कहाँ खड़ी है। सो गाइस चलते हैं, दिखाते हैं। एक तो भाई वो खड़ी है हमारी स्कॉर्पियो, वो रही, ठीक है। वो तो भाई आज पापा नहीं है घर पे, तो आज हमें वो नियोस ले आनी पड़ रही है, वरना तो हम बड़ी वाली गाड़ी लेके जाते हैं। नियोस हमारी खड़ी है। तो गाइस नियोस हमारी वो खड़ी है, और ये हमारी रानी, आज की रानी है हमारी 9759। अब हम निकल चुके हैं। कहाँ जा रहे हैं? सीताराम सीताराम जा रहे हैं आज भाई। सीताराम के छोले खाने जा रहे हैं भाई। लग जाएंगे 15-20 मिनट तो लग जाएंगे, बस पहुंच जाएंगे भाई। ये समीर भाई के दोस्त की गाड़ी जा रही है। क्यों मजाक लेना है भाई, गर्मी देखो, गर्मी भाई। इस धूप में बाहर मत निकलो तो क्या निकलो तो भाई साहब फुल स्लीव, वरना काले भी हो जाओगे और पीले भी हो जाओगे। हॉस्पिटल में जाने के बाद ग्लूकोज इतनी चढ़ेगी। तो हम आ चुके हैं अब लक्ष्मी नगर के पुल पे, क्रॉस करने वाले। भाई जाम देखो, आगे जाम बहुत है भाई। ये नाम तो बहुत सुना भाई उसका, खा के देखेंगे कि सही है या गलत है। तो विंटर के चलते हैं भाई के पास, सीताराम भाई के पास आते हैं। तो गाइस समीर भाई के घर से कॉल आई है। तो भाई बड़े भाई साहब की कॉल आई घर वाले से कि भाई की गाड़ी चाहिए मुझे, जल्दी आ जाओ फटाफट से। तो भाई हमने यूटर्न लिया, घर जा रहे हैं। तो भाई फिर प्लान बनाएंगे, कल वल का प्लान बनाएंगे सीताराम का, फिर चलेंगे आपको लेके वहाँ। पिछली बार भी ऐसे हुआ था भाई, पिछली बार भी हमारे साथ ऐसी हुआ, बहुत घूमे पर वहाँ जा ही नहीं पाए हम सीताराम के यहाँ। चलो मिलते हैं भाई। भाई आपको एक रॉकेट दिखाता हूँ, जरूर ये रॉकेट देखो भाई। सरदार जी रॉकेट जा रहे हैं, दिखा दे। हेलीकॉप्टर भी हमारे पास देखो। और भाई बताओ। तो गाइस मिलते हैं आपको शाम को 6 बजे जिम में। आज हमारा लेग्स का वर्कआउट है, तो आज हैवी वेट मारेंगे। समीर भाई, अनमोल भाई भी बैठे हुए हैं। ये देखो अनमोल भाई बिजी अपनी लाइफ में। भाई लेग्स वर्कआउट में जा नहीं पाएंगे, नहीं जा पाऊंगा क्योंकि भाई आज भाई ने दे दिया है काम, तो इस चक्कर में जा नहीं पाएंगे। अपने ऑफिस में बैठने का काम दिया, अपने बैठ कर भाई मैं कहीं जा रहा हूँ। तो भाई आज हम जाएंगे, मैं और अनमोल भाई जाएंगे जिम, फिर लेग्स का वर्कआउट करेंगे। तो वीडियो तो बन नहीं पाएगी, तो अनमोल का फोन बना ली वीडियो, अनमोल के फोन से कर लेंगे आज। फिर समीर भाई को करवा देंगे कुछ काम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो भाई अभी कचौड़ी खाएंगे हम, आ रही है। कचौड़ी खाने चाहिए। दबा का मोट कचौड़ी वाला भाई बहुत फेमस है, आज ब्लॉग में आ जाएगी हमारी मोट कचौड़ी वाले। इनके पास विजिट करो। तो गाइस वो खड़े हुए, कचौड़ी भी नहीं आ रही। मामा लेने गया कचौड़ी, कल्लू मामा, और बहुत अच्छी कचौड़ी अपने यहाँ की कोटला की बहुत फेमस कचौड़ी है, और आने वाली है। अभी भेजा है इन्होंने, और फिर देखते हैं बहुत टेस्ट कैसा आने वाला है। भाई कचौड़ी टेंशन मत लो भाई, वैसे कोई पैसे की दिक्कत नहीं है, बहुत मोटा पैसा भाई, टेंशन वाली बात नहीं है। मेहनत करो, सबके पास एक दिन आ जाएगा भगवान की दुआ से। मेहनत करो भाई, मेहनत करो भाई। तो सारी बातें पड़ती है कि आज हम मेहनत के ऊपर डिपेंड है भाई तुम्हारी जो भी है। साले बता दो भाई कि आज भाई हमने नया बिजनेस खोला है, तो हम आपको क्या कहते हैं अभी दिखा देते हैं विजिटिंग कार्ड। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग विजिट करें, हम स्क्रैप का मान लेते हैं, तो हम आपको कार्ड दिखा दें भाई। हाँ ये हमारा कार्ड है। तो भाई साहिल भाई कार्ड देख लो, कार्ड भाई ये हमारा, ये कार्ड है साहिल भाई का, ठीक है भाई। ज़्यादा से ज़्यादा विजिट करें भाई की दुकान में, शॉप पे। और अभी नहीं खोल लिए तो धीरे धीरे भी सेटल हो जाएंगे भाई अपने। अनमोल भाई भी आ गए हैं। ओए मामा दूधा कचौड़ी और लिया, अनमोल भाई के लिए कचौड़ी लिया है। 3 आ रही है ना, 3 आ रही है, 4 मंगवाना भाई। फिर इनमें क्या होगा, तुम खा लेना, मैं एक मस्त मंगा दूँ, मैं थोड़ी सी खाऊंगा। कचौड़ी आ गई है भाई, ऐसे साल में पहले उठा ली कचौड़ी। पहली खोल ली कचौड़ी भाई अपनी, है बहुत तेज चलता है मामा। ये हमारा कल्लू मामा बहुत तेज हूँ मैं। हाँ अभी भूल जाए तू कहाँ है ना, ठीक है। मैं तेरे साथ ही खाऊंगा। हैं? हाँ बोल। तू भैया खा लेगा अपने भाई खाओ तुम दोनों।
सही है भैया, मैं तो मना ही नहीं कर रहा। तो भाई आगे कचौड़ी और खाएंगे कचौड़ी, चलो। और बता भाई साहिल भाई, बोल खाते खाते बात हो रही है यहाँ पे कचौड़ी। भाई जब मैं मना नहीं कर रहा, वो बोलेगा चलेंगे 12 पे नहाने। इतनी कचौड़ी देता है कोई आस पास में? कचौड़ी खा ली है और दुकान में बैठेंगे भाई। हम दोनों जिम जाएंगे, दोनों साइबर जिम जाएंगे और वो जिम जाएंगे, आज दोनों मारेंगे क्या लेग। बोल मतलब बना दी ब्लॉग, ठीक है। भाइयों रात के बज रहे हैं 10:30। हम खड़े हैं डाइट लेके गली में, आते जाते लोगों पे नज़र मार रही थोड़ी बहुत समीर भाई। तो अब चलेंगे थोड़ी देर में घर, इतना बकचोदी पे लेंगे। तो गाइस डॉन आ रहे हैं हमारे गली की, अनमोल के पापा। गाइस अब जाएगी पार्क होने स्कूटी घर में, ठीक है गाइस। तो बड़े भाई अभी आए हैं गाड़ी लेके, मैं टायर वायर बदलवा के लाए हैं और टायर वायर बदलवा के लाए हैं भाई कैश ले गए थे मुझसे कह रहे थे मैं टायर बदलवाने जा रहा हूँ। मैंने अच्छा ठीक है। तो अब आए हैं, तो अब हम चलते हैं पार्किंग से खड़ी करने राज दुलारी को। मैं इसे लेके क्यों नहीं जा रहा था, क्योंकि इसका AC थोड़ा सा ख़राब है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में, गाड़ी की जो मजा है। तो अब जा रहे हैं खड़ी करने गाड़ी। ये भाई बगल में कब्रिस्तान है भाई, बिल्कुल भी नहीं मालूम है क्या करना है क्या नहीं। भाई दिख रहा होगा सामने कौन सी गाड़ी खड़ी है, ये छोटी दुलारी खड़ी है सामने, ये खड़ी। और इससे आगे लगाऊंगा अपनी ये गाड़ी बड़ी वाली। और चलो पार्किंग गाड़ी की। तो यार इधर उधर खड़ी कर देते हैं यार गाड़ी, यार पार्किंग वाले तो सही नहीं लगता है ऐसे। कहीं टच ना हो जाना तो दिक्कत रहती है। अपनी गाड़ी की कोई बात ना भाई, दूसरी गाड़ी में दिक्कत ना होनी चाहिए भाई। देखो है नहीं, अपना फायदा ना सोचना चाहिए भाई, दूसरे का भी सोचो यार। ये अपना बहन चो गाड़ी खड़ी कर लो और दूसरे का घाटा कर दो ठोक ठाक के, तो सही ना हो ना भाई। वो वाली बात भी सही नहीं लगती। तो ये हमने गाड़ी खड़ी कर। तो भाई दिख रहा होगा मैं अब जा रहा हूँ अपने घर। पसीना कितना आ गया है क्योंकि मैं AC ख़राब बताया तुम्हें मैंने पहले ही, इसलिए मैं इस गाड़ी से गया, छोटी गाड़ी से गया था। पीछे खड़ी है मेरी i10 ग्रैंड। और कल प्लान बनना है सीताराम छोला भटूरे का, तो देखते हैं कल का ब्लॉग में। फिलहाल मैं ये ब्लॉग को ही एंड करता हूँ। आई होप आपको अच्छा लगेगा, तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में।